हेलो फ्रेंड्स हम सब टाइम की अहमियत को जानते हैं। हमें पता है टाइम एंड टाइड वेट्स फॉर नन। समय किसकी प्रतीक्षा नहीं करता। आज हम उसको दिखाने के लिए एक बनाने जा रहे हैं एक चीज़, वो है डेकोरेटिव अलार्म क्लॉक। तो उसके लिए आपको चाहिए होगा ये जो शहद आता है आजकल इस पैकेजिंग में, वो चाहिए होगा आपको, और मार्कर, और फिर पेंसिल, ग्लिटर पेपर जरूरी नहीं है, ब्लैक पेपर भी चल सकता है। स्टार्टेड। हमने क्या किया, इसको लिया हमने और जो एम्प्टी साइड थी, खाली साइड है, पीछे कर दी। यहाँ पर हम बनाएंगे। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि सबसे पहले 12 सेंटर, इस जगह के सेंटर को हमें पॉइंट मार्क करना है, और वो है 12 o'clock का पॉइंट। फिर अब हम यहाँ से यहाँ बीच में एक पॉइंट मार्क करेंगे, वो होगा 3। फिर हम नीचे नीचे इन दोनों के पीछे पॉइंट मार्क करेंगे, वो होगा 6। फिर हम यहाँ पर पॉइंट मार्क्स करेंगे, और उसका होगा 9। ऐसे ही वहाँ पर इन पॉइंट्स में हम मार्कर से पॉइंट कर देंगे, और उसके बाद हम उनके बीच में इक्वल डिस्टेंस के बीच बाकी नंबर्स फिल करेंगे। जैसे 12 के साथ हम 1 लिखेंगे, और उसके इक्वल डिस्टेंस में हम 2 लिखेंगे। ऐसे अब हम इसको लिखना शुरू कर रहे हैं। पॉइंट्स हमने सब में डाल दिया। जहाँ पर 12, यहाँ 12 था, 12 के दोनों 12 और 1 किया, 1 और 2 के, 12 और 1 और 1 और 2 के बीच सेम डिस्टेंस होना चाहिए, और 3 और 4 और 4 और 5 के बीच डिस्टेंस होना चाहिए। ऐसे ही हर एक नंबर का मिड वाले नंबर से इक्वल डिस्टेंस होना चाहिए। अब ऐसे स्टार्ट। अब मैं सबसे पहले मार्कर ले रही हूँ, और सबसे पहले 12, 3, 6 और 9 को फिल करूँगी। देखिए हमने अभी मार्कर से कर दिया है। इक्वल डिस्टेंस पर जैसे 12 और 3 के इक्वल डिस्टेंस पर 1 और 2 आ गए, वैसे ही हर जगह ऐसे ही करना है। इक्वल डिस्टेंस मेंटेन रखना है दो नंबर्स के बीच। अब हम इसकी हैंड्स बनाएंगे ऑफ द क्लॉक। फ्रेंड्स, अब हम, मेरे पास ये पुराना ग्लिटर पेपर पड़ा था, तो मैं यूज़ कर रही हूँ ब्लैक ग्लिटर पेपर। इसके पीछे फेविकॉल लगा हुआ आता है। अब हमें छोटी नीडल्स बना रहे हैं। ये हमारी छोटी, इस साइज ऐसा है नीडल, देखो छोटी नीडल है ये, थोड़ी सी लंबी स्ट्रिप और बीच में पॉइंटेड। ये हमने इसकी लेंथ को देखते हुए दिखाया कैसे भी कितनी लेंथ होनी चाहिए, यहाँ पे देखते हुए और क्लॉक को देखते हुए हमने दिया है। फिर हमने
देखते हैं बेचता कैसे है। बहुत बड़ा है। हमने यहाँ पर इसको आ गया। देखो हमारी क्लॉक तैयार है। ये तो डेकोरेटिव क्लॉक है। अगर आप इसे फुली फंक्शनल क्लॉक बनाना चाहते हैं तो जो हैंड्स हैं, नीडल्स हैं उसकी क्लॉक की, उसको चिपकाइए मत, सिर्फ सेंटर में फेविकॉल लगाइए और मूवेबल कर लीजिए। और पीछे आप मोटर लगा सकते हैं। आम क्लॉक का मोटर आता है, वो लगा सकते हैं, तो वो चलने लगेगी। तब तक के लिए आप इसको अपनी शेल्फ में डेकोरेटिव पीस कर रख सकते हैं। ऐसे ही अच्छे आर्ट एंड क्राफ्ट DIY के लिए हमारे यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। थैंक यू।